નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ છઠ્ઠું વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ છ આ પાઠનું નામ છે ન્યાય આ પાઠના અભ્યાસવાથીના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબોનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડીયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ છ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ છઠ્ઠો આ પાઠનું નામ છે ન્યાય અભ્યાસ તેમાં પેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજીએ પ્રશ્ન એક નો પેલો પ્રશ્ન અલિખવાજાને મોહરે તેલ મેં ક્યો છુપાઈ હોગી જવાબ તેલ કે રંગ કે કારણ મોહરે દેખાઈ ન પડે ઇસીલીએ અલિખવાજાને મોહરે दिल में छुपाए होगी ત્યાર પછી બીજો પ્રશ્ન મિત્ર કે સાથ હમે કેસા વ્યવહાર કરના ચાહી જવાબ મિત્ર કે સાથ સચ્ચાઈ ઓર ઈમાનદારી સે પરવ્યવહાર કરના ચાહી મિત્ર કે સાથ હમે કભી છલકપટ ઓર વિશ્વાસઘાત નહીં કરના ચાહી ત્રીજો પ્રશ્ન વાજીદ ઓર હસન કે જગહ આપ હોતે તો ક્યા કરતે જવાબ વાજીદ કી જગહ મે હોતા તો અપને મિત્ર કે સાથ વિશ્વાસઘાત ન કરતા अगर मैं हसन की जगह होता तो मैं भी उसी की तरह घटना की पूरी छानबीन करता और युक्ति से अली को न्याय दिलाता प्रश्न नंबर नीचे लिखे संदर्भ में कहानी के पात्रों के संवाद कक्षा कक्ष में बुलवाइए अली और वाजिद जब अली खजा तेल का खड़ा रखने गया तब वाजिद कहता है आओ आओ अली भाई कहिए क्या बात है लिखवाजा कहता है वाजिद भाई बात यह है कि अल्लाह के शुक्र से मैं मक्का जा रहा है सारी तैयारी हो गई है यह तेल से भरा खड़ा है मैं चाहता हूँ कि इसे आप अपने यहाँ रख लो रख ले जब मैं वापस आऊंगा तब ले लूंगा वाजिद कहता है हाँ हाँ कोई बात नहीं यह लीजिए मेरे तहखाने तो की चाबी वहाँ खड़ा रख आइए जब लौटे तब वहाँ से ले जाइए

शिक्षक कहते रमन हसन ने वाजिद की चोरी पकड़ने के लिए क्या किया रमन कहता है गुरुजी की चोरी पकड़ने के लिए हसन ने दो तेलियों को बुलाया शिक्षक कहते हसन ने को क्यों बुलवाया दीपक कहता है गुरुजी तेल ही बता सकते हैं कि खड़े में भरा तेल कितना पुराना है शिक्षक कहते है, तो तेलियों ने तेल के बारे में पता कैसे लगाया सौरभ कहता है गुरुजी तेलियों ने तेल को चक्कर तथा कर बताया कि खड़े में भरा तेल दो महीने पुराना है अली ख्वाजा छ महीने पहले गया था उसका भरा हुआ तेल होता तो छ महीने पुराना होता इसका अर्थ यह हुआ कि वाजिद ने पुराना तेल निकालकर नया तेल भरा होगा और पुराने तेल निकालने पर उसे मोहरे जरूर मिली होंगी शिक्षक कहते इस तरह हसन ने बड़ी चतुराई से वाजिद की चोरी पकड़ ली त्यारे प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहला प्रश्न वाजिद को कैसे पता चला कि बर्तन में मोहरे है जवाब वाजिद जब घड़े की शील तोड़कर तेल निकालने लगा तब घड़े से सिक्कों की आवाज आई उसे लगा कि घड़े में तेल के नीचे कुछ है इसलिए उसने सारा तेल दूसरे बर्तन में निकाल लिया इस तरह वाजिद के बर्तन में मोहरे का पता चला त्यार पीछो प्रश्न अली और वाजिद के बीच झगड़ा क्यों हुआ तो तेमनो जवाब अहीं छे चालो जो ये वाजिद ने अली के घड़े से तेल निकालने के साथ उसमें रखी मोहरे भी निकाल ली तेल तो उसने फिर से भर दिया पर मोहरे चुरा ली अली ने मक्का की यात्रा से लौटकर अपना घड़ा देखा तो उसमें मोहरे नहीं थी उसने मोहरों के बारे में वाजिद से पूछा तो वाजिद ने मोहरे चुराने से साफ इनकार किया તો આ પ્રશ્નનો જવાબ અહીં આપેલો છે જે તમારે આ પ્રમાણે લખવાનો રહેશે ત્યાર પછી ચોથો પ્રશ્ન તેલિયો કી બાત સુન કર્યો ગભરાયા જવાબ તેલિયોને ઘડે કે તેલ કો દેખ चक और सुनकर बताया कि वह दो महीने पुराना है अली ख्वाजा ने घड़े में छह महीने पहले तेल भरा था इससे साबित हो गया कि वाजिद ने अली का तेल निकालकर बाद में उसमें दूसरा तेल भरा पुराना तेल निकालने पर उसे घड़े में रखी मोहरे जरूर मिली होंगी तेलियों की बात सुनकर अली को लगा कि उसकी चोरी पकड़ जाएगी इसीलिए वह घबरा गया त्यार पांचवा प्रश्न तेलियो ने कैसे सच्चा निर्णय किया तो તેમનો જવાબ અહીં આપેલો છે જે તમારે આ પ્રમાણે લખવાનો છઠ્ઠો પ્રશ્ન વાસ્તવિકતા જાણને પર ખલીફાને ક્યા નિર્ણય કિયા જવાબ हसन કે સુઝબુઝ સે તેલ કે બારે મે વાસ્તવિકતા વાસ્તવિકતા કા પતા ચલ ગયા ઇસે ખલીફા કો ન્યાય કે લિયે સબૂત મિલ ગયા ઉનહોને વાજીદ કો અલિકવાજા કે મોહરે વાપસ કરને કા આદેશ દિયા ઉસકે સાથ હી ઉનહોને વિશ્વાસઘાત કે अपराध के लिए वाजिद को सच्चाई सुनाई खलीफा ने बुद्धिमान हसन को बहुत सारा धन्यवाद दिया त्यार पछी प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है लिखिए। तो चलो जे ये पहलू वाक्य छे यह तेल का घड़ा में आपके घर लेकर जाना चाहता हूँ आ वाक्य कौन कोने कहे छे तो चलो जो ये अली वाजिद से कहता है बीजू वाक्य छे जे वाजिद अली से कहता है तीजू वाक्य लोग लिखवा जा से कहते हैं चौथा वाक्य हसन तेलियो से कहता है पांचवु वाक्य अलिखवाजा खलीफा से कहता है त्यार पी प्रश्न नंबर त्रो कव विभाग आपने किए हुए प्रवास का वर्णन करते हुए मित्र को पत्र लिखिए तो चलो जो ये पत्र पंदर आनंद अन, निवास कालबा देवी रोड मुंबई तारीख सप्रेम नमस्कार प्रिय मित्र शैलेश कल ही मुझे तुम्हारा पत्र मिला तुम्हारी दीदी की सगाई की खबर पढ़कर बहुत खुशी हुई पिछले रविवार को हम कुछ मित्रों ने एक प्रवास का आयोजन किया था सुबह 9 बजे हम सब मित्र गेटवे ऑफ इंडिया पहुंच गए वहां एक मोटर बोट में बैठकर हम एलिफेंटा के लिए चल गए ठंडी ठंडी हवा की लहरों ने हमारे तन मन को कर दिया लगभग एक घंटे की जल यात्रा के बाद हमें एलिफंटा पहुंचे एलिफन्टा का वास्तविक नाम धारापुरी है हमने वहाँ की प्राचीन गुफाएं देखी कई गुफाओं में बुद्ध की प्रतिमाएं है एक गुफा में ब्रह्मा विष्णु और महेश की त्रिमूर्ति है उसने हम सब का मन मोह लिया हमने वहां के एक होटल में खाना खाया कुछ समय हमने विश्राम करने और खेलने में बिताया शाम को पांच बजे हम मुंबई लौट आए हमारा यह एक दिवसीय पर्यटन बहुत ही मजेदार रहा उसकी याद आज भी हमारे मन को प्रसन्न कर देती है अपने माता पिता से मेरा प्रणाम कहना शिला दीदी को बताई तुम्हारा मित्र सुरेश त्यार ख विभाग क्या तुम्हारे साथ भी कभी कोई ऐसी घटना घटी है कि तुम्हें न्याय के लिए किसी के पास जाना पड़ा हो इस घटना को विस्तार से लिखिए तो चलो જોઈએ એક બાર મે અપની છોટી બહન મિનલ કે સાથ મેલે મે ગયા થા મેલા હમારી ગલી મે હી લગા થા માનને હમ દોનો કો 10-10 રૂપિયે دیے تھے બટુએ મે 10 રૂપિયે કા એક નોટ પહેલે સે પડા થા યહ 10 કા નોટ મિલને પર 10 રૂપિયે કે દો નોટ અર્થાત 20 રૂપિયે હો ગયે મેલે મે હમણે 10-10 રૂપિયે કી કુલફી ખાઈ મેને અપના बटुआ खोला और उसमें से एक दस का नोट निकालकर कुल्फी वाले को दे दिया मिनल ने अपना बटुआ खोला तो वह खाली था उसने मेरे बटुओ बटुए में पड़ा नोट देख लिया था उसे लगा कि मैंने उसका दस रुपये का नोट ले लिया है नहीं तो मेरे पास दो नोट कहाँ से आए अपने बटुए में नोट न देखकर मिनल रुआसी हो गई बोली लगता है मेरा नोट तूने ले लिया है अब मैं कुल्फी का पैसा कहाँ से दू मैंने उसे समझाया कि दूसरा दस रुपया का नोट मेरा बटुए में पहले से है पर वह न मानी और मुझे झूठा बताने लगी मैंने अपने बटुए से नोट कुल्फी वाले को दिया और मिनल को लेकर माँ के पास आया मैंने माँ से कहा माँ देखो मिनल मुझे झूठा कर रह, कह रही है आपने जो दस रुपये का नोट दिया था वह उसने कहीं गिरा दिया अब अपने अपनी गलती के लिए मुझे दोष दे रही है माँ अब तू ही उसको समझा मिनल अभी भी रो रही थी और मुझे झूठा साबित कर रही थी माँ ने उससे कहा अरे पगली टेबल पर देख वह क्या पड़ा है माँ का दिया हुआ नोट मिनल टेबल पर ही भूल गई थी वह नोट उसने बटुए में डाला ही नहीं था तो मिलता कैसे अब मिनल को अपने भूल का पता चला उसने मुझसे क्षमा मांगी

निम्नांकित कहानी के चित्र एवं वाक्य उलट पुलट कर दिए गए हैं उसको पढ़कर कहानी का निर्माण कीजिए और उचित शीर्षक दीजिए तो चलो जो कहानी योग्य शीर्षक एक दिन जंगल में एक शेर आराम से सो रहा था शेर जहाँ सो रहा था उसके पास एक बिल था जिसमें एक चूहा रहता था शेर को सोया हुआ देखकर चूहा उसके पास गया के शरीर पर चढ़ा और नाचने लगा की नींद खुल गई और उसने गुस्से से चूहे को पंजे में पकड़ लिया चूहा रोते रोते बोला कृपा करके मुझे छोड़ दो किसी दिन तुम्हारी मदद करूंगा एक दिन एक शिकारी जंगल में शिकार करने आया उसने सिंह का शिकार करने के लिए जाल बिछाई चाल में फंसते ही शेर दहाड़ने लगा उसकी दहाड़ सुनकर चूहा वहां आया शेर को झाल में फंसा देखकर वह अपने साथियों को बुला लाया उन्होंने झाल काट डाला और शेर को झाल से छुड़ाया इस तरह चूहे ने शेर को शिकारी से बचाया उस दिन से शेर और चूहा मित्र बन गए और साथ में खेलने लगे शीर्षक शेर और चूहा अथवा तो छोटे भी बड़ों के काम आते हैं त्यार पछी प्रश्न नंबर पांच निम्नलिखित वाक्यों में से क्रियावाचक शब्द ढूंढकर उदाहरण अनुसार फिर से लिखिए तो चलो जो ये। अध्यापक ने बच्चों को कहानी सुनाई वाक्य बच्चों को कहानी किसने सुनाई क्रियावाचक शब्द थे सुनाई तेवीज रीते अहीं बीजू वाक्य बनावेला वाक्य जोईए कुत्ते कब फोंक रहे थे क्रियावाचक शब्द फीक रहे थे वा क्या देख रहा है क्रियावाचक शब्द रहा है चौथु वाक्य कौन किताब पढ़ रहा था क्रियावाचक शब्द पढ़ रहा था पांचवा वाक्य तन्मय मेरे पास से कब चला गया क्रियावाचक शब्द थसे चला गया छठू वाक्य पतंग कहाँ उड़ रही थी ક્રિયાવાચક શબ્દ થશે ઉડ રહી થી ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ કહાની પઢીએ ઉચિત શીર્ષક દીજીએ એવમ પ્રશ્નો કા નિર્માણ કીજીએ તથા ઉત્તર દીજીએ તો કહાનીના આધારે આપણે યોગ્ય શીર્ષક આપવાનું છે અને પ્રશ્નો છે તેમના જવાબો લખવાનો છે પેલો પ્રશ્ન છે સેવક છે કોણ સા અપરાધ હુઆ જવાબ સેવક સે રાજા કા પ્રિય કાંચ કા મોર તૂટ ગયા થા बीजो प्रश्न राजा ने सेवक को क्या सजा दी जवाब राजा ने सेवक को छह महीने के लिए कारागार में डलवा दिया चौथो प्रश्न तेनालीराम राजा कृष्ण देवराय को बाल उद्यान में क्यों ले गए जवाब तेनालीराम राजा कृष्ण देवराय को बाल उद्यान में ले गए क्योंकि वे उन्हें यह समझाना चाहते थे कि न्याय करते समय राजा का मन बालक जैसा निर्मल होना चाहिए पांचवा प्रश्न तेलानीराम बालक को कौन सी सजा दिलाना चाहते थे जवाब तेलानीराम बालक को यह सजा दिलाना चाहते थे कि उद्यान में किए गए नाटक को दरबार में दोहराइए छठो प्रश्न न्याय करते समय राजा का मन कैसा होना चाहिए जवाब न्याय करते समय राजा का मन बच्चे जैसा निर्मल होना चाहिए વિદ્યાર્થી મિત્રો આપણે વિષય છે હિન્દી તેમાં તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના અભ્યાસ સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સાતની ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો